पैसा कहाँ से आएगा काम नहीं करेंगे तो। ये है लस्सी, फेमस लस्सी भाई। यहाँ मैं एसी हूँ और मैं आपको ले चल रहा हूँ अपनी बचपन की गलियों में, जहाँ पे मेरा बचपन गुजरा। यही गलियाँ हैं, देखो आज भी वैसी ही हैं, ये गलियाँ तो ऐसी हैं। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और चल दिया हूँ मैं, टाइम 10 बज गए और 10 बजे मतलब 9:30 बजे सो के उठ गया था। तो अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ वही कारपेंटर का थोड़ा सामान लेने, सामान लेकर डाल दूँगा। कारपेंटर अपना काम कर लेगा, मैं अपने ऑफिस पे चला जाऊँगा। फिर उसके बाद जा रहा हूँ अपना सामान लेने, प्लम्बर का और कारपेंटर का सामान डाल के चला जाऊँगा मैं अपने कार्यालय पे, क्योंकि 2 दिन हो गए छुट्टी करते करते, डेली छुट्टी नहीं कर सकता हूँ। तो फिलहाल हम चल रहे हैं आगे की तरफ। गाड़ी लगा दी, चलते हैं भैया आगे। मार्केट है पूरी, फल फ्रूट सब मिल रहे हैं। पहले पीता हूँ जूस। आखिरकार सामान लोड 1 घंटे बाद आएगी अपनी गाड़ी पे। ऐसा गर्मी बहुत है यार, फ़ोन भी हीट हो जाता है बाहर चलाने से। कैमरा जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं अपना आईफोन का यूज़ कर रहा हूँ, वो भी हीट हो जाता है यार सही में बहुत। चलो पहले चलते हैं, कारपेंटर आ गया, उसका कॉल आ गया, उसको पिक करते हैं। और गाड़ी में डीजल भी डाले थे, इसमें ख़त्म हो गया था। सामान सारा आ गया, ठीक है तू अपना रेडी कर दिया, मैं चला जाऊँगा अब कार्यालय पे और मिश्रा जी को बुला दूँगा। मिश्रा जी का भी सामान ले आया हूँ, कर दियो काम। उस साइड में भी दवा के काम चल रहे हैं, सरिया अरे देखना पूरा रोड जाम है, इधर भी काम चल रहा है, उधर भी काम चल रहा है, मेरे घर भी काम चल रहा है। थार को बहुत दिन हो गए चलाए हुए। चलो 1 दिन बाद थार की बारी है, अभी इसको ले चलते हैं। आज तो लगा दिया, सारा सामान मेरा ऊपर ही आ गया, मतलब कि जो मेरा अनबॉक्सिंग वाला जो भी नया आइटम ये नीचे काफ़ी स्पेस रहता हो, इधर रखा हुआ है। इसको ही चेयर भी मेरी आ जाएगी। सब सामान इधर रख दिया है, सब रख दिया है। इसमें भी बैग एक भी बैग ये रहा, बाकी सब आइटम मतलब इसमें ही पैक कर दिया है। मैं अपने कार्यालय की तरफ जा रहा हूँ। फाइनली मैं देख लिया काम क्या क्या हो रहा है, कारपेंटर भी लगा हुआ है, वो शाम तक निपटा देगा। सामान उसको सारा ला दिया, सामान सब ला दिया है, वो कर लेगा अपना फाइनल। इधर भी कभी काम चल रहा है, फ्रेम बना दिया है, फिर इसमें मतलब शाम तक मैं आऊँगा तो सब हो जाएगा। बाकी मैं निकलता हूँ अपने कार्यालय पे, काम भी करना ज़रूरी है, पैसा कहाँ से आएगा काम नहीं करेंगे तो। हेलो गाइस, और कैसे हो? सो टाइम अभी हो रहा है 2 बज गए और एक्चुअली अभी हमारे यहाँ ना ये वेंडर जोन है, तो यहाँ से हम कुछ खाने के लिए लेने आए हैं। ये छोले भटूरे ले रहे हैं और लस्सी आ रही है, फेमस लस्सी है हमारे यहाँ की, मतलब सेक्टर 87 की फेस्टो की, तो वो ले रहे हैं। फिर वापस जब कार्यालय पे जाएंगे खाएंगे, मतलब खाने का टाइम अभी हुआ है, मतलब खाना इस टाइम मिला खाने को। कार्यालय पे मैं सही में काम करता हूँ, आप लोगों को लगता होगा मजा कर रहा है, मैं टाइम काम ही कर रहा हूँ। बस अभी टाइम मिला तो दोस्त है हमारे, एक हमारे सर जी हैं, हमारे साथ एक ट्रिप पे भी गए थे, और वो है ये ट्रिप पे भी गए थे, वही सब है। एक हमारे डाडी वाले भाई और हमारे मास्टर जी, नाम है इनका, नाम तो है अमित भाई, लेकिन हम मास्टर जी बोलते हैं। तो इनके साथ थोड़ा बैठ के सब एक साथ खाना खा लेते हैं, तो वही सब लेने गए हैं ये, बस उसके बाद बैठ के खाएंगे। तो ये है लस्सी, फेमस लस्सी। सर जी आ रहे हैं, बैठेंगे सर। कैसे खुला हुआ यार? क्या ये कैसे खुला हुआ? क्या करना है ये? रख दो यार, यहाँ में सेव रहेगा ये आएंगे। चलो हो गया सर सब, चले ओके। ये देखो ये बैग जेसी वाला भी देखो, अभी मारता है यार ये भाई साहब, ऐसे स्पीड में क्यों आ रहा है ये योगी जी ने झूठ जा रखी है। अच्छा ये योगी जी का भैया ब्लैक सी से वो ब्लैक जेट और भाई और पीछे बहुत तक आ गई। इजी होती है इसमें, पता है? इजी नहीं होती, पूछ लो। क्या बात कर रहे हो तुम यार? पूछते हैं आगले आगले तुम यार, मास्टर जी कैसी बात कर रहे हो? पूछना रुको। अबे यार अंडे अरे बात है मेरी बात सुन ले भाई, यहाँ में एसी होती है क्या? हां भाई एसी लग रहा है। अरे यार अच्छा उड़ा रहे हो भैया, कलाकार आदमी बोल काट दे, लोगाईबाजी क्यों कर रहा है यार? लोगाईबाजी ना कर रहे भैया। अच्छा एसी है इसमें? अच्छा बुलडोजर बाबा का तैयार है, बाबा जी का तैयार है। गाइस टाइम 10 बज के मतलब 11 ही बज गए पूरे, और अभी मैं कार्यालय से तो आ गया हूँ ग्रेट नोएडा में, और मैं आपको ले चल रहा हूँ अपनी बचपन की गलियों में, जहाँ पे मेरा बचपन गुजरा है, वहाँ लेके चल रहा हूँ अभी। और बस ये एंट्री है बीटा फर्स्ट ए ब्लॉक,
यहाँ मेरा बचपन निकला है। हमारा पुराना घर है ना, जहाँ पहले हम रहते थे, तो वहाँ पे थोड़ा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो थोड़ा सीमेंट वहाँ रखा हुआ है, बाहर ओपन में ही है। तो पापा ने मेरे को बोला कि थोड़ा उसको ढक के, क्योंकि बारिश का मौसम है, तो बस वही जा रहा हूँ। तो उसी के बीच में मैं आपको अपना घर दिखा भी दूँगा, अपना बचपन जहाँ निकला है जिन गलियों में। फिलहाल तो बहुत ज़्यादा तरक्की हो चुकी है यहाँ पे, मार्केट बन चुकी है। साइड में देखो, आप देख रहे होंगे मार्केट बन गई है, बट पहले ऐसा कुछ नहीं था। पहले तो सुनसान था और हम ही थे जो भी थे। यही गलियाँ हैं, देखो आज भी वैसी ही हैं। ये गलियाँ तो ऐसी हैं, इनसे हॉर्न मार के निकलना पड़ता था जब साइकिल चलाता था। मैं यहाँ से साइकिल चलाना सीखा हूँ। बहुत मतलब जब आप अच्छा लगता है, आप जब अपनी बचपन वाली गलियों में जाते हैं। ये मेरे दोस्त रहते थे इस गलियों में, और ये हमारी गली है। ये तो पहचान में भी नहीं आ रही, यही है अगली है, आगे वाली गलियाँ में पहचान में नहीं आ रही है यार। इतना दिन बाद आया हूँ मैं, बहुत ही दिन हो गए। बस सभी चलते हैं अंदर अपने घर की तरफ। गलियाँ ये वाली हमारी गली है, ये हमारा घर है इधर, ये वाला दिखाता हूँ। ये है, इसे कवर करना है। और भाई क्या कर रहे हो छोटे मोटे? ये अपना घर है पूरा, इसको कवर करना है बस। इसको कवर करता हूँ, अभी पूरा कवर कर दिया है ये। तो चलते हैं अब घर की तरफ अपने। ये खड़ी मेरी फॉर्च्यूनर। और ठीक भाई ठीक। इसे 1 महीना हो गया, थार भी हैगी। हाँ चलो जी। देसी मुंडा कैसे? हमने बना रखा है तो परसों शूटिंग होगी गाने की। कहाँ है? कहाँ है? ये शूटिंग होगी तो पलवीरा गार्डन। पलवीरा गार्डन, चलो यहाँ आऊँगा परसों। चलो जी बैक चलते हैं, हमें भी घुमा दो। ऑफ़र आया है भैया का कि मुझे घुमा देना अपनी गलियों से, अपने बचपन की गलियों से वापसी होते हुए। सो गाइस चलता हूँ अपने घर की तरफ। अपना गलियाँ तो अभी दिन में ही दिखाई जाएगी, कई दिन में ही ब्लॉग बनाएंगे अपनी इन गलियों का। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट, सायोनारा।